वर्षा दिन स्टार्ट हो गलानी छुआ मानकर काश कफ बहुत बढ़ी जाए थंडा समस्या बढ़ी जाए तेणुक आप खंडे अदा नियंतु गोटे इंचर अदा ने भल भाव में कोरीदेवे आउ टिके नियंतु गुड़ तापर से अदा रस को गुड़ सहित मिसेकी भल भाव में मिसई दिंतु तापर सकाଳେ खाली पेटरे गोटे चामच कि अध चामच पीवा दिंतु कारण यहाँ बहुत कड़ा लगी था छुआ मैंने पी पारती कि चेष्टा करेंगे जमी अध चामच पी पारे देखिए से कफ काश समस्या बिल्कुल रही 2-3 दिन भितर पूरा ठीक हो जाए आ सन्धारे गोटे थर देवे खाली पेटरे आउ खाली पेटरे दे सारा पर अध घंटा पर ही किसी गोटे खुआई पारे यदि आपंकर छुआर यही थंडा काश लगी रोचे निहाती भाव थे ट्राए करूँ देखिए आपको बहुत पसंद आसो।